आज बात कर रहे हैं अबाउट द न्यू मॉडर्न रेट्रो बाइक फ्रॉम हार्ली एंड हीरो कोलैबोरेशन। इंजन की बात करें तो इसमें 350 सीसी लिक्विड कूल्ड पैरेलल ट्विन इंजन देखने को मिलेगा जो प्रोड्यूस करेगा अराउंड 30 bhp। द बाइक विल ऑल्सो गेट डुअल चैनल ABS विद डुअल डिस्क इन फ्रंट। इसके साथ LED हेडलाइट्स, अपसाइड डाउन फोक्स एंड मोनोशॉक रेयर सस्पेंशन। मोर पावरफुल 500 सीसी वेरिएंट भी देखने को मिलेगा जो कम्पीट करेगा विद द 650 सीरीज फ्रॉम रॉयल एनफील्ड। फॉर मोर अपडेट्स लाइक दिस, सब्सक्राइब टू रेवनेशन।